And we saw that how many kingdoms we started from? We started with two kingdom classification. पहले मैं थोड़ा NCERT round up कर देता हूँ, फिर जो special points आपको मिलेगा, okay? तो इसलिए पहले हम लोग NCERT line by line कर दें ताकि आपको problem ना हो. Plus जो लोग NCERT रखे हैं, जिसको मैं highlight करने बोलूँ उसको वहाँ कर देना, okay? Because the way you read NCERT is by licking. जैसे आपका जो छोटे टाइम में पढ़ते थे ना, who belled the cat, Rama belled the cat, what color dress was Radha wearing, Radha was wearing yellow color dress, इसी तरह से आपको NCERT चढ़ना है, ठीक है? तो इसीलिए when I am highlighting this, आपको ऐसे उसको highlighter पर से highlight कर देना है, okay? So इसीलिए I will advise all of you to क्या keep a book with you always and preferably a new one, okay? Because old NCERT has no value. Man, dust mein gud gaya. Old ka, new ka, old NCERT is of no value. Okay? Chali. Fine, koi shak? Now, actually, so now let us go ahead into this diversity in the living world. तो अब हम लोग जानते हैं कि इन द एनिमल किंगडम या इन द लिविंग ऑर्गेनिजम्स क्या है, ओके? इन द लिविंग ऑर्गेनिजम्स व्हाट वी हैव डन, तो वी हैव टू व्हाट, बताइए? इन द लिविंग ऑर्गेनिजम्स वी हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ व्हाट, डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म. तो व्हेन देयर इज डिफरेंट टाइप्स ऑफ ऑर्गेनिज्म व्हाट विल हैपन. So in that case, आपका क्या है? So in that case, we will have what? The different types of organisms starting from unicellular, multicellular, highly differentiated, undifferentiated. तो हर तरह का होगा, autotrophic, chemotrophic, heterotrophic, okay, sanguivorous, anything you talk, you can talk here. तो इसका जो डिटेल डिस्कशन है हम लोग कल स्कूल में शुरू कर रहे हैं, दैट इज इंट्रोडक्शन टू किंगडम एनिमेलिया. तो जो लोग है उस सेक्शन में, तो आप लोग का वो शुरू हो जाएगा कल से, ठीक है? सो आप जानने लगेंगे बहुत सारा टर्म्स, ठीक है जी? सो इसीलिए तो ऑब्वियसली इफ यू हैव टू विजिट अ डेंस फॉरेस्ट, यू प्रोबेबली सी अ मच ग्रेटर नंबर एंड काइंड्स ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स इन इट. Each different kind of plant, animal or organism that you see represents a species. Okay, तो वो एक species है. And the number of species that are known and described range between 1.7 to 1.8 million. Okay, so this is very less number actually. तो actually ये animals के लिए बोल रहा है या total बोल रहा है, I don't know. But actually, okay, तो जो है, fine. So actually, this thing is your what? क्या बोलूँ? So actually, this number is very very less. Okay, so but still, please highlight this line. Okay, तो इस line को आप highlight कर देंगे. ठीक है जी? So I think I can also highlight. Yes. तो ये हम लोग highlight कर देंगे इस line को. Now, this refers to biodiversity. Okay, तो यही जो 1.8 million organisms हैं, तो इसी को species हैं, तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? So that is called your biodiversity. ठीक है जी? चलिए. So now we should remember here that as we explore new areas and even old ones, new organisms are continuously being identified. ठीक है? तो new organisms are continuously being identified. ठीक है? तो as stated earlier, there are millions of plants and animals in the world. ठीक है? तो millions of plants and animals in the world है. We know that plants and animals in our own area by their local names. ठीक है? See, suppose for example, हम लोग आंबो कहते हैं to mango. Okay? तो mango के लिए आंबो बोल दिए. Okay? For example, onion. ओनियन को हम लोग क्या बोलते हैं? प्याज. ठीक है? बंगालीज क्या बोलते हैं? प्याज.
हिंदी लोग क्या बोलते हैं? प्याज। पंजाबी लोग क्या बोलते हैं? गंडे। केरलियंस क्या बोलते हैं? इरुली। ओके, तो इसीलिए देर आर सो मेनी डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेम्स। ओके, सो इफ यू हैव कॉमन नेम्स देन व्हाट हैपेंस? सपोज वी स्टार्ट टॉकिंग कॉमन नेम्स ओनली, तो इट इज वेरी डिफिकल्ट टू लोकेट द ऑर्गेनिज्म। ओके, तो उस ऑर्गेनिज्म को लोकेट कर पाना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। अंडरस्टूड? सो लाइक दैट, तो इसीलिए हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग उसको एक प्रॉपर नॉमेनक्लेचर दें। सी व्हाट इज टैक्सोनॉमी? एक्चुअली टैक्सोनॉमी हर समय इन्वॉल्व करता है लंपिंग एंड स्प्लिटिंग। ठीक है, ना? फॉर एग्जांपल वी आर गोइंग टू अ पिकनिक। ओके, तो इन पिकनिक सो मेनी पीपल विल कम फ्रॉम सो मेनी डिफरेंट स्कूल्स। ओके, तो देन हाउ टू एड्रेस ऑल ऑफ यू? तो बोलिए, आप सारों को कैसे एड्रेस किया जाए? स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स माय डियर नंदिता, तो आपके स्कूल वाले भी आ जाएंगे, साई इंटरनेशनल वाले भी आ जाएंगे, तो हाउ शुड आई कॉल ओनली माय चिल्ड्रन? समझ रहे हो? बताइए। स्टूडेंट्स ऑफ जेजेस। नहीं, नॉट जे जे, सब स्कूल पिकनिक। डेवियन। नहीं, हाँ तो डेवियंस प्लीज कम टू माय लेफ्ट साइड। ओके, कम टू द लेफ्ट साइड पार्किंग एरिया। तो इससे क्या होगा कि सारे जो डेवियंस हैं वो सब आ गए, क्योंकि वहां सो मेनी स्कूल के बच्चे हैं, तो अब कौन किधर आ जाएगा पता नहीं। ओके, तो लाइक दैट, तो इसीलिए अब हम लोगों ने उनको स्प्लिट कर दिया। सो व्हाट डिड वी डू? वी लंप्ड ऑल डेवियंस एंड वी स्प्लिट द पिकनिक पॉपुलेशन। समझ में आया? तो जो पिकनिक पॉपुलेशन था वहां कितने लोग थे, तो उसको हमने स्प्लिट करके क्या कर दिया, डेवियंस को लंप कर दिया। यू अंडरस्टैंड? अब सपोज वी आर कमिंग बैक, तो मेरा बस नंबर था 6, तो आई वांट ऑल माय बस चिल्ड्रन टू कम विथ मी। तो अब मैं क्या करूंगा उस डीएवी बैच में, तो बोलूंगा चलो भाई जो जो बस 6 में आए थे चलो मेरे साथ। ओके, सो नाउ व्हाट आई विल डू, आई विल स्प्लिट द व्हाट डीएवी पॉपुलेशन टू व्हाट। ओके, बस 6 पॉपुलेशन। तो समझ रहे हो? तो डू अंडरस्टैंड? तो इसलिए वो जो बस में 14 बस में हमारे बच्चे गए थे, तो मैं अपने बच्चे लेकर आ गया। तो नाउ व्हाट डिड आई डू आफ्टरवर्ड्स? तो व्हाट डिड आई डू? आई स्प्लिट द डीएवी पॉपुलेशन एंड आई लंप्ड द व्हाट, बताइए? बस 6 यस, बस 6 स्टूडेंट्स। ठीक है, तो अब उसमें भी जो बस 6 वाले हैं, तो उसमें सपोज बिफोर बोर्डिंग दैट ये वी वांट टू गो टू सुसु एंड ऑल, है कि नहीं? तो इसीलिए ऑल ऑफ अस हैव टू गो टू सुसु एंड ऑल। तो इसीलिए अब हम क्या करेंगे, तो ना अब हमें फिर जो पॉपुलेशन को स्प्लिट करना पड़ेगा, है कि नहीं? तो सो वी हैव टू स्प्लिट द पॉपुलेशन। ओके, तो इसलिए अब जो पॉपुलेशन को हम स्प्लिट करेंगे तो क्या करेंगे, तो हम किसको बुलाएंगे बताइए? यस, बॉयज गो टू द राइट साइड जंगल एंड डू योर सुसु, गर्ल्स लेफ्ट साइड चले जाइए, वहां पब्लिक यूरिनल है वहां सुसु करके आ जाइए। ओके, बिकॉज फिर बस में बैठने का फिर ज्यादा जगह नहीं मिलेगा ना, तो दैट इज वाई आप अपना वैकेट कर दो फिर चलेंगे हम, कोई शक? ओके, सो दिस इज द कंसेप्ट, तुम समझ रहे हो? तो इसीलिए इन टैक्सोनॉमी ऑलवेज वी विल बी डूइंग व्हाट, लंपिंग एंड स्प्लिटिंग।
ठीक है, हर समय हम लंप करेंगे एंड हर समय हम स्प्लिट करेंगे, लंपिंग स्प्लिटिंग, लंपिंग स्प्लिटिंग, लंपिंग स्प्लिटिंग, एंड दिस विल कंटिन्यूअसली गो ऑन. ओके, सो दिस इज द कांसेप्ट. ओके, सो नाउ इन केस ऑफ योर क्या, नाउ इन केस ऑफ योर जो टैक्सोनॉमी ऑल्सो, पहले हमने ऑर्गेनिजम्स को लंप किया, फिर इसको अकॉर्डिंग टू नेचर स्प्लिट कर दिया. ठीक है, तो अब हमने एनिमल्स को इकट्ठा कर दिया. अब फिर एनिमल्स को हमने क्या कर दिया, फिर हमने एनिमल्स को जो इकट्ठा किया था उसको हमने क्या कर दिया, उसको हमने फिर से स्प्लिट कर दिया. ओके, सो लाइक दैट. तो इसी तरह से हम लोग लंप स्प्लिट करते रहेंगे एंड दिस थिंग विल कीप गोइंग ऑन. Understood? So this is the concept of taxonomy. हमने lump किया animalia को, फिर split करके kingdom अलग अलग phylum बना दिया. ठीक है, अब phylum को हमने lump किया, फिर split करके हमने class बना दिया. अब हमने class को lump किया and split करके order बना दिया, and so on. Do you understand? So इसीलिए इन केस ऑफ टैक्सोनॉमी हम लोग क्या करेंगे, बायो जो सिस्टमैटिक जो फील्ड है, हम लोग सबसे पहले तो हेंस देयर इज अ नीड टू स्टैंडर्डाइज द नेमिंग ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स. ओके, एंड दिस पर्टिकुलर कंसेप्ट इज कॉल्ड व्हाट, नोमेनक्लेचर. तो इसलिए अब पर्टिकुलरली हमें उसे नोमेनक्लेचर करना पड़ेगा. तो देयर आर सम बेसिक रूल्स ऑफ नोमेनक्लेचर जो थोड़ा सा मैं आपको यहाँ बता दूंगा, एंड आगे जो है जब हम डिस्कस करेंगे उसको तब डिस्कस करेंगे. नाउ बेसिक रूल्स ऑफ नोमेनक्लेचर क्या है, बोलिए बेसिक रूल्स. फाइलम का नाम पहले रहेगा, उसके बाद स्पीशीज का. नो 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 नो, जीनस फिर स्पीशीज. नो नो नो, शांत शांत. लैटिन Shan. So all names. तो हम लोग जो अभी कुछ rules discuss करेंगे, all names have to be क्या, Latinized. Why? बताइए. Latinic मतलब डेड लैंग्वेज है, जिसका जिसमें नया मतलब चेंजेस कुछ नहीं आ रहे, तो वो जो है वो है, इसलिए लैटिन. यस, बिकॉज़ लैटिन इज अ डेड लैंग्वेज, इट इज नॉट यूज्ड एनीमोर इन द वर्ल्ड. सो व्हाटएवर रूल्स आर फ्रेम, सो दैट रूल्स आर फिक्स्ड एंड इट विल नॉट चेंज. इसीलिए जो भी डिटेल्स हमने उसमें रखा हुआ है वो अनचेंज रहेगा. तापरे द नेम्स शुड हैव टू और थ्री एपिथेट्स. ओके, जनरली टू बोलते हैं हम, किसी किसी में थ्री भी हो जाता है. ओके, सो टू एंड थ्री एपिथेट्स. तो उसमें फर्स्ट एपिथेट क्या है, फर्स्ट एपिथेट इज जीनस. ओके, सेकेंड एपिथेट इज स्पीशीज. ठीक है, तो सेकेंड एपिथेट इज स्पीशीज. एंड इफ एट ऑल देर इज अ थर्ड एपिथेट, सो दैट इज कॉल्ड व्हाट, सो दैट इज कॉल्ड सब स्पीशीज. ओके, सब स्पीशीज. अंडरस्टूड? नाउ जीनस में रूल क्या है, ऑलवेज स्टार्ट विथ कैप्स. ठीक है, ये हर समय कैपिटल लेटर से शुरू करेगा. ये क्या है, ऑलवेज स्मॉल, एंड ये भी ऑलवेज स्मॉल. ठीक है, तो ऑलवेज स्मॉल एंड इसको भी ऑलवेज स्टार्ट लिख देंगे ना, always starts with small letters, है कि नहीं, and इसमें भी always starts with small letters. Okay, तो ये दोनों हर समय small letters से शुरू करें.
वैशाख. नाउ नेम ऑफ द ऑथर मे ऑल्सो बी रिटन आफ्टर द नेम. तो जब आप नाम लिख लिए उसके बाद आप ऑथर का भी नाम उसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे मैंगिफेरा इंडिका जे. तो व्हाट डज जे स्टैंड फॉर, यू नो इट. तो इसीलिए सपोज मैंने मैंगिफेरा इंडिका, समवन हु डिस्कवर्ड देम, शट अप, जे स्टैंड्स फॉर ऑलवेज जे जेस. ओके, तो इसीलिए अगर मैंने डिस्कवर किया होता तो मेरा नाम उसमें लिखा होता. ओके, उसमें रूल्स है, हम बाद में डिस्कस करेंगे. चलिए. ओके, नाउ द नेम हैज टू बी इटैलिसाइज्ड. तो वी कैन नॉट राइट इन इटैलिक्स, और हम क्या करेंगे, अंडरलाइन. नाउ सपोज पी जो है, पी इज वेरी नॉटी. तो सपोज उसने नाम लिखा है मैंगिफेरा इंडिका एंड ही हैज नॉट अंडरलाइन, तो शुड आई गिव हिम एनी मार्क्स, बताइए. तो जेजेस विल नॉट गिव एनी मार्क्स. भले ही आपको स्कूल वाले दे दे, बट मैं एक भी मार्क नहीं दूंगा, क्योंकि साइंटिफिक नेम का मतलब है that it should be underlined, and underlined how separately. Okay, तो दोनों या तीनों नाम को अलग अलग underline करना है, भले ही आप छोटा सा underline करें, but करना पड़ेगा. Understood? Plus spelling should be absolute. अगर आप spelling थोड़ा भी टेढ़ा मेढ़ा किए तो it is treated as a wrong name. And obviously, then you will also get no marks for that. Understood? तो पहले जो नाम थे वो सब किसी भी लैंग्वेज में हो सकते थे, बट आफ्टर अरिस्टो, आफ्टर लिनेयस, उन्होंने सारे जो नामों को क्या कर दिया, लैटिनाइज कर दिया. He has latinized all the names. ठीक है, so this is the case. अभी इतना ही हम लोग जानेंगे, बाकी जब हम पढ़ेंगे उसके बारे में विल टॉक. एनीथिंग टू आस्क? एनीथिंग कुछ है इसमें पूछने का, चला जाए. नेम ऑफ ऑथर मतलब क्या, जिसने नाम दिया? हाँ, जिसने नाम दिया है. अगर वो आपको याद है, सुनो, इफ यू नो, इफ यू डोंट नो यू कैन फॉरगेट. समझ रहे हो? सपोज आप जानते हो, या सपोज टुमारो Samia Saloni has discovered a species. तो अब देखिए क्या होता है, we are very very negligent. जैसे मैं जब नोबेल प्राइज पढ़ाता था तो पी कैसे करता था, दो सर इतना सारा नाम आप ले लेते हो, कैसे याद रखेंगे, क्या करेंगे. Very good. तो actually आप याद नहीं रखेंगे, but suppose कल आपको नोबेल प्राइज मिलेगा तो क्या आप चाहते हो दुनिया उसे याद रखे कि नहीं रखे, बताइए. सपोज टुमारो यू विल बी ए नोबेल रेट और एन अवार्डेड, या टुमारो यू नेम अ स्पीशीज, तो क्या आप चाहेंगे कि उसका नाम, आपका नाम ससम्मान लिया जाए उसके साथ, या नहीं ले चाहेंगे? यस सर, चाहेंगे. तो इसलिए भैया, दैट इज व्हाई आई ऑलवेज टेल जेजेस. जेजेस क्या बोलता है आपको, कि इफ यू डोंट रिस्पेक्ट हिस्ट्री, history will also not respect you. Okay, so like that. So isliye it is very very natural that we have to remember the names. Agar yaad hai to, theek hai. Nahi, jaise kya hota hai Sam, actually aap to taxonomist nahi ho na, aap ek normal school student ho. Kal suppose doctor utro ke bhag jaoge, but kal suppose aap taxonomy mein PhD kiye, my dear, to kya hoga, आपको सारे नेम याद रखने पड़ेंगे. कोई शक? सो एज ए बायो स्टूडेंट यू मे एस्केप, बट एज ए टैक्सोनॉमी स्टूडेंट यू कैन नॉट.
ऐसे तो आधे से ज्यादा नाम के बाद में लिनियस का नाम रहेगा। यस, क्योंकि पहले उन्होंने सारा काम कर दिया। यस सर, बिकॉज इन द बिगिनिंग ही डिड अ लॉट ऑफ वर्क ना। तो इसीलिए रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए, तो अब सो दैट इज वाई, जैसे उस दिन मैं आपको गाय का आत्मकथा पूछा तो नंदिता कितना गुस्सा हुई थी मेरे पे कि सर क्या सर आप हम लोग 11th में और आप हमको गाय का आत्मकथा पूछते हो। अरे भैया, गाय का आत्मकथा ही तो टैक्सोनॉमी है, समझ रहे हो? आपने एक एनिमल को देखकर उसे गाय कैसे बोल दिया, बताइए। Why did you call it a cow? Why didn't you call it a giraffe? Why you did not call it a lion? Why you did not call it a tiger? Why you did not call it a cat? तो इसका मतलब कुछ तो फीचर्स आपने देखा कि नहीं। So that is called taxonomy. So what is taxis? हमने क्या डिस्कस किया था? That taxis का मतलब होता है अरेंजमेंट, ओके, अरेंजमेंट। एंड नोमोस का मतलब होता है लॉ, ठीक है। तो हाउ डिड यू अरेंज, सो व्हाई डू यू कॉल काउ अ वर्टिब्रेट सैम? क्योंकि उसका वर्टिब्रल कॉलम। बस, वेरी सिंपल, बिकॉज काउ हैज अ वर्टिब्रल कॉलम, सो इट इज अ वर्टिब्रेट। दिस संस्कार इडियट, आप अर्थम को क्यों नहीं बोलते हो वर्टिब्रेट, बताइए? व्हाई यू आर नॉट कॉलिंग अर्थम एन वर्टिब्रेट? सर उसका वर्टिब्रल कॉलम नहीं है। वेरी गुड सर, उसका जब वर्टिब्रल कॉलम है ही नहीं तो मैं क्या है उसको वर्टिब्रेट बोलूं? तो समझ में आया? सो इसीलिए एट लीस्ट यू आर श्योर दैट अर्थम इज नॉट ए वर्टिब्रेट, फाइन। तो उसको हम एनेलिडा क्यों बोलते हैं, बताओ? व्हाई डू वी कॉल इट एन एनेलिडा? तो अगर आप उसको देखोगे उसके बॉडी में असंख्य रिंग्स होंगे, है कि नहीं? सो इसीलिए उस रिंग का नाम है एन्यूलस। तो जिसमें एन्यूलस है वो है एनेलिडा, अंडरस्टूड? तो इस तरह से वी हैव ऑलरेडी डिफाइंड द लॉज। तो जब हम लोग टैक्सोनॉमी पढ़ेंगे, जैसे स्कूल में कल से हम लोग टैक्सोनॉमी शुरू करेंगे, आई विल टीच यू ऑल द लॉज हाउ टू कॉल द नेम्स, ओके? तो इसीलिए हम लोग वो सब डिस्कस कर लेंगे। नाउ वो जो लॉज है आपका, उसको आपको याद रखना है, एंड याद रखने के बाद क्या कर सकते हैं आप? तो आप उसको रेसिप्रोकेट कर सकते हैं, ओके, एंड यू कैन क्लासिफाई इट आल्सो, ठीक है जी? तो लाइक दैट, तो ठीक है जी, सो दिस इज द कंसेप्ट। तो इसीलिए सबसे पहले जब भी आप एक ऑर्गेनिज्म को देखते हैं उसे आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, फिर उसको क्लासिफाई करना पड़ता है, एंड फिर उसे एक नाम देना होता है। जैसे जो फिकस बेंगलेंसिस, व्हाई इट इज कॉल्ड फिकस बेंगलेंसिस, कैन यू टेल मी? Ficus bengalensis, बताइए, why it is called Ficus bengalensis? बताओ, anybody can tell? Pulakit? या रोहित? Keep talking. देखो, आप लोग जितना interactive रहोगे उतना मजा भी आएगा, and उतना आपको मैं भी कुछ दूंगा, okay? बंगाल में पहले मिला था। यस, बिकॉज इट इज नेटिव फ्रॉम बंगाल, ओके? तो इट इज नेटिव फ्रॉम बंगाल, अंडरस्टूड? सो लाइक दैट। नाउ सो दिस इज द कंसेप्ट। तो इसीलिए हु इज द फादर ऑफ दिस टैक्सोनॉमी, बताइए? कहा से पढ़ लेते हो तुम लोग?
पढ़े हो इनके बारे में? ओके, वेयर डिड यू रीड इट? हैव यू रेड अबाउट कार्ल वॉन लिन? तो एक्चुअली द फादर ऑफ टैक्सोनॉमी इज कार्ल वॉन लिन, समझ रहे हो? बट उन्होंने क्या रूल बनाया था? लैटिनाइज्ड द योर नेम, कि दैट इज व्हाट बिकेम शट अप, सुनो तो उसको हमें लैटिनाइज करना पड़ेगा, प्लस उसको हमें बाइनोमियल बनाना पड़ेगा, तो इसीलिए वो नाम क्या बन गया? कैरोलस लिनेयस, समझ रहे हो? तो एक्चुअली हु इज कार्ल वॉन लिन? इज नन अदर देन कैरोलस लिनेयस, ठीक है? तो उनका एक्चुअल नाम है कार्ल वॉन लिन, पर उन्होंने अपने नाम को भी लैटिनाइज कर दिया एंड उसको बाइनोमियल बना दिया। कोई शक? No, sir. So this is the case. तो इसीलिए this is the concept. चलिए, तो ये सब आप याद रखेंगे ना? तो ये हमने सब डिस्कस कर लिया आपके लिए ना। So in order to facilitate the study, number of scientists have established procedures to assign scientific name to each known organism. हाँ बोलिए सर, आपने बताया नहीं फाइकस बेंगलेंसिस एग्जैक्टली है क्या? पीपल का पेड़, बनियान ट्री होता है, पीपल, यस, बनियान ट्री। ओके, तो बनियान ट्री जो है, यू नो व्हिच इज द लार्जेस्ट बनियान ट्री इन द होल वर्ल्ड? सर बेंगल में है, इन द बेंगल, इन द बॉटनिकल गार्डन इन कोलकाता। So there is a huge banyan tree जो कि मैंने बहुत काफी बड़ा है, हजारों एकड़ में फैला हुआ है। I have the details, जब मैं टैक्सोनॉमी पढ़ाऊंगा क्रॉप रूट तो उसको बताऊंगा। ओके, हजार एकड़, हजारों, चलो जब तुम लोग कह कर रहे हो तो मैं निकाल देता हूँ, पर मेरे को भी याद नहीं रहता ना उनको ढूंढ उसका। I have to also, I am a old man, ना, I forget. So let me find out the photograph. तो आप यकीन नहीं करोगे, माने वो पूरा बॉटनिकल गार्डन में एक वही पेड़ है, समझ रहे हो? इस तरह का पेड़ है। Okay, it's a huge plant. I don't remember उसको मैं कहाँ रखा हूँ photograph. Morphology. Morphology of angiosperms. Okay, it's a huge tree. Oh, why to search here, na? When Guglu uncle is always there. So, udhar maar denge, na? Sir, wo 24 meter bada hai, long. Meter? Aapka beja kharab hai. So, sir, likha hai, sir, Wikipedia. Please, shant rahiye, main kar raha hun, na? So, this is the large, kya tree? Banyan tree in बॉटनिकल गार्डन। ओके, लार्ज बनियान ट्री बॉटनिकल गार्डन, इस तरह से मार दिया मैंने। दैट इज योर इन हावड़ा कोलकाता। इमेजेस को क्लिक किया जाए तो उसका एक बोर्ड है, वो बोर्ड मैं आपको पढ़ा दूंगा, ये रहा। सो लेट मी शेयर द विंडो। एक्चुअली शेयर करने से प्रॉब्लम क्या है, वो बाकी सारा स्क्रीन उड़ जाएगा। चलिए, सो आर यू एबल टू सी दिस? यस सर। सो दिस इज द ह्यूज ट्री। एक्चुअली किधर गया? अरे देखो, वो ट्री गिन रहे हैं तो ये फोटो आ गया, बिल्कुल। सो ये दिख रहे हैं द ग्रेट बनियान ट्री। The Great Banyan Tree is one of the greatest attractions and landmark of Indian Botanical Garden. The tree Ficus bengalensis is more than 250 years old and spreaded over an area of about 1.5 hectares with about 2880 prop roots. A wonder in plant kingdom, the tree occupies its position in the Guinness Book of World Records. समझ रहे हो? तो मैंने डेढ़ हेक्टेयर में फैला है, तो इमेजिन। सो नाउ व्हाट इज ए हेक्टेयर, हम लोग निकाल देते हैं। वन हेक्टेयर इज इक्वल टू
10,000 स्क्वायर मीटर, समझ रहे हो? तो 10 माने 10,000 स्क्वायर मीटर माने 100 मीटर, 100 मीटर बाय 100 मीटर, तो यही होगा शायद. Yes, sir. 100, yes, sir. तो माने एक आपका 100 मीटर बाय 100 मीटर का अगर हम लोग एक प्ले ग्राउंड बनाते हैं तो उतना बड़ा एक पेड़ है वो. उससे भी बड़ा क्योंकि 1.5. हाँ, 1.5 हेक्टर से तो और भी बड़ा है, समझ रहे हो? तो कितना बड़ा एक पेड़ है वो. सो एंड ये देख रहे हो, इफ यू सी दिस, ये सारे उसी पेड़ के छाया. ओके, सो दिस इज अ सिंगल ट्री, बड़ा नहीं फैला हुआ है. ओहो यार, तो तरह इसको भेजा का क्या करूं मैं, सैम बताओ. अरे वही सेम चीज ही है वो, पागल है ना. बड़ा बड़ा का मतलब क्या है? लार्ज वॉल्यूम. तो तुम अगर स्प्रेड बड़ा होगा तो क्या तुम बड़े नहीं हो जाओगे बेवकूफ? चलिए, तो बिकॉज एरिया इनटू आपका हाइट ले लो, तो इसलिए 1.5 हेक्टेयर इनटू सपोज 10 मीटर, तो इतना उसका वॉल्यूम हो जाएगा, समझ रहे हो? तो इट्स अ ह्यूज ट्री, तो समझ रहे हो? तो दैट इज कॉल्ड फिकस बेंगलेंसिस. चलिए, तो इसलिए ये जो नामकरण करने के लिए वी हैव डेफिनाइट बॉडीज, ठीक है? तो इसको अंडरलाइन करेंगे. फॉर प्लांट्स इट इज कॉल्ड इंटरनेशनल कोड फॉर बॉटनिकल नामकरण. कोई शक? एंड इसमें से गारंटेड क्वेश्चन आता है नीट का, ये सब याद रखेंगे. एनिमल्स इट इज इंटरनेशनल कोड फॉर जूलॉजिकल नॉमेनक्लेचर. ओके, उसी तरह से आपका बैक्टीरिया वैक्टीरिया का भी अलग अलग नाम है. अंडरस्टूड? सो दैट इज द कंसेप्ट. नाउ, तो बायोलॉजिस्ट फॉलो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड प्रिंसिपल्स टू प्रोवाइड साइंटिफिक नेम्स. तो ये जीनस विनस का नाम हमें ऑलरेडी बात कर चुके. चलिए, सो आप देखिए, ये बढ़िया पॉइंट्स है. बायोलॉजिकल गेम्स आर जनरली इन लैटिन एंड रिटन इटैलिक्स. दे आर लैटिनाइज्ड और डिराइव्ड फ्रॉम लैटिन इररेस्पेक्टिव ऑफ देयर ओरिजिन. कुछ मर्जी हो आप उसको लैटिनाइज करना है. फर्स्ट वर्ड इज आपका जीनस एंड कैप, उसे तो हम कर चुके हैं. बोथ द वर्ड्स इन बायोलॉजिकल गेम व्हेन हैंड रिटन आर सेपरेटली अंडरलाइन और इफ प्रिंटेड इन इटैलिक्स, ठीक है? Now, the first word denoting the genus starts with a capital letter, while the specific answer, ऐसे भी हम बात कर चुके हैं. Now, सुनिए नंदिता, अगर आप, भाई आप तो मोटे हो, तो आपको इतना याद भी नहीं रहता, तो आप सिर्फ एक ही नाम याद रख सकते हो, तो आप कौन सा नाम याद रखेंगे? Genus, ना species, ना subspecies. बताइए. Which name you will remember? जल्दी जल्दी तो टाइम पट्टी मत करो. Species का नाम. I want an answer, not a question, my dear. Suppose we are. What is your name? Tell me. Nandita Das. ची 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 ची. अब ये जिंदगी में दोबारा biology class में नहीं बोलता ना बेवकूफ. अरे तुम्हारा स्पीसीज, व्हाट इज योर जूलॉजिकल नेम? बोले ह्यूमन बीइंग. छी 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 छी. सेपियंस. होमो सेपियंस. होमो सेपियंस. होमो सेपियंस. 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 नॉट ओनली होमो सेपियंस. तो समझ में आया? अब देखिए, व्हाट इज द नेम ऑफ द जीनस? बोलिए, व्हाट इज द नेम ऑफ द जीनस? होमो. ओके, रोहित आर यू देयर?